अगर आप लोगों ने भी कार्बन रेसिंग की विंडशील्ड अपनी बाइक में इंस्टॉल की है, वेदर इट कैन बी ट्रायम्फ और हिमालयन, तो बाइक में सेकंड और थर्ड गियर के आसपास में या फिर जब भी थोड़ा बहुत हाई आरपीएम पे जाता था एक बजिंग साउंड आ रही है। और वो मैंने बहुत मतलब मुश्किल से मुझे पता चला है कि वो एग्जैक्टली आ कहाँ से रही है। फर्स्ट आई थॉट कि ये हेडलाइट ग्रिल से आ रही है, पर वो हेडलाइट ग्रिल से नहीं, वो आती है इस विंडशील्ड से। ये एंड टिप बहुत ज़्यादा बज़ करता है और एक किंकी साउंड प्रोड्यूस करता है। तो जब आप चलाते हो और आपको एक बजिंग साउंड अगर आपको मिलती है तो दैट इज़ बिकॉज ऑफ दिस एंड टिप। तो अगर आपको वो बजिंग साउंड हटानी है तो इसको या तो यहाँ से चॉप कर दीजिए या फिर पुट अ डैम्पनर ओवर हियर। तो आई ट्राई टू पुट अ डैम्पनर फर्स्ट। अगर वो काम नहीं करता है तो फिर मैं इसको यहाँ से इतना चॉप कर दूँगा सो दैट ये एंड टिप बज़ ना करे।